दोस्तों रिजल्ट आ चुका है आईटीबीपी हेड कांस्टेबल स्किल टेस्ट का। जिन्होंने 18-19 को स्किल टेस्ट दिया था वो देख सकते हैं। जिन्होंने स्किल टेस्ट दिया, कई लोगों के नंबर 0 आ रहे हैं क्योंकि यहाँ पे शो नहीं कर रहे। आप लोग देख सकते हैं, ये मैं मार्क कर रहा हूँ। क्वालिफाइंग एक दोस्त की मेरे पे भेजी है, आप लोग देख सकते हैं। ये कई लोगों के नंबर नहीं भेजे हैं।